यामाहा R15 की गाड़ी का जो एग्जॉस्ट वाल का साउंड आ रहा था, तो हमने इसको खोला। खोलने के बाद देखा इसमें कैम जो है, ये आप लाइटली देख सकते हैं यहाँ पे कि इसका कैम जो है अंदर से घिसा हुआ है। इसकी वजह से क्या हो रहा है, ये हल्का सा जिससे कहीं टच हो रहा है वैसे जो है साउंड आ रहा है। तो अभी इसको हमने रैकर बेड चेंज करने के लिए पूछा, तो रैकर और इसका बेड जो है 12 से 13 हज़ार तक खर्चा है इसका। तो अभी इसको रिप्लेस नहीं करेंगे, इसी को क्लीन करके डाल के नेक्स्ट टाइम हम इसका रैकर और रैकर बेड दोनों चेंज कर देंगे।